टीचर्स को भी पता था ये इसने एग्जाम नहीं देना चाहिए, इसको प्राइवेट जॉब में ही डालना है इनको। उन्होंने 3-4 बार कॉल किए थे, ये एक लोकल इंडस्ट्रीज का इंटरव्यू होगा, तुम आओ, हम करेंगे कुछ। रिजल्ट जब आया, जब मैं आईआरएस बना, हमारे गांव से तो पहला था यूपीएससी क्रैक करने वाला, सेम पर्सन वॉज वेरी हैप्पी। उन्होंने जुलूस निकाला गांव में कि 1-2 साल पढ़ाई कर लेते हैं, फिर गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा तो फिर सब ठीक हो जाएगा, एक लड़की भी अच्छी मिल जाएगी। तो तुम्हारों में गवर्नमेंट जॉब वालों को मिल जाती है। तो पहले 1-2 दिन हम गए क्लास में, तीनों मित्र एक साथ, और जाने के बाद 300-400 लोग बच्चों का क्राउड था, और सभी यूपीएससी करने आए थे। हमको लगा हाँ। पहले हम तीन ही लोग यूपीएससी कर रहे हैं, तो उसने उठ के जवाब दे दिया कि आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज पीसफुल को एग्जिस्टेंस। को एग्जिस्टेंस शब्द तो हमने लाइफ में पहली बार सुना, पुणे में आके हमारी तो फट गई वहां पे। तो फिर स्ट्रेस, एंजाइटी, स्लीपलेसनेस ये चालू हो गए, हम्म। बाल झड़ना चालू हो गए। एक उसका भी एक एक लिंक थे उससे, स्ट्रेस से, एंजाइटी से। जैसे आपने स्टार्टिंग में कहा था कि गवर्नमेंट जॉब करेंगे तो रिश्ते वगैरह भी आएंगे, लड़की वगैरह भी मिलेगी, तो रिश्ते आ रहे हैं। अब तो आईआरएस हो गए हो आप, तो रिश्ते वगैरह कितने आए हैं सोम आपके पास? सो वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ रॉ एंड रियल गाइस। टुडे वी हैव विद अस सोहम। और सोहम की जर्नी अगर मैं एक वर्ड में कहूँ तो इंस्पिरेशनल है। कैसे गांव से एक लड़का आता है और इतने बड़े यूपीएससी एग्जाम को फोड़ के रख देता है। लेकिन ये जर्नी आसान नहीं थी, ये बिल्कुल सोहम के शब्दों से ही हमें पता चलेगा। और सोहम इसको बहुत रॉ एंड रियल फॉर्मेट में बताएंगे। सोहम इस साल फिर अपीयर कर रहे हैं, इंटरव्यू देंगे, इनका 27 अप्रैल को इंटरव्यू भी है। तो सोहम, शुरू से शुरू करते हैं। आप गांव से आते हैं, आपकी जर्नी में गांव आया, बारामती आया, पुणे आया, दिल्ली आया, कहाँ से सब शुरू हुआ? फार्मर फैमिली से आप हैं, फिर भी ये जर्नी कैसे आपने स्टार्ट की? स्टार्टिंग से बताओ। जैसे कि आपने बोला कि मैं गांव से हूँ, पुणे डिस्ट्रिक्ट में मेरा गांव है, पड़वी नाम का। तो चाइल्डहुड पूरा गांव में गया, 10th तक की पढ़ाई गांव में की, श्री राम विद्यालय स्कूल था गांव। दैट वाज द बेस्ट लाइफ इन एंटायर up till now, and it will remain best because kind of friends, kind of sports we played, traditional sports, उसी की वजह से गांव एक एक मन में रह जाएगा है। तो गांव से ही शुरुआत की थी, 10वीं तक वहां से पढ़ाई की। गांव की लाइफ बहुत अच्छी थी। गांव ने मुझको टॉप करना सिखाया था। अंटिल 10th मेरा हर साल पहला नंबर आता था क्लास में। तो वहां से एक अचीवमेंट आइडियोलॉजी डेवलप हुई थी गाँव से। गांव छोड़ने के बाद मैं गया बारामती को, जो सेमी अर्बन एरिया है। इट इज फेमस फॉर मेनी अदर रीजंस एज वेल। सेमी अर्बन एरिया है, वहाँ पे कॉलेजेस है। तो बारामती में एडमिशन लिया था 11वीं 12वीं में। लेकिन गांव का लड़का, जो वो जो पेरेंट्स के कंट्रोल में था, जो पेरेंट्स हर चीज कंट्रोल करते थे, वो उसको एकदम से फ्रीडम मिल गया। तो गाड़ी तो डिरेल होनी ही थी, जैसे मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स की होती है, तो वैसे भी गाड़ी थोड़ी डिरेल हो गई। जो 92-93% थे 10th में, वो गिर के हो गए 70%। 11वीं में 12वीं में सेम 68-69%। मेजरली इंग्लिश वॉज ए इशू। गाँव में इंग्लिश में ज्यादा कोई फोकस करता है नहीं। तो 11वीं 12वीं में इंग्लिश की वजह से इम्पैक्ट हो गया, फिर फ्रीडम था, ज्यादा स्पोर्ट्स खेलते थे और पढ़ाई कम करते थे। बारामती का जो कॉलेज था, उसमें हमको अटेंडेंस कंपलसरी नहीं था, सिर्फ एग्जाम्स, प्रैक्टिकल्स। सो पूरी तरह से फ्रीडम मिल गया था। तो फ्रीडम का गलत इस्तेमाल किया मैं बोलूंगा, और उस गलत इस्तेमाल की वजह से मार्क्स कम हो गए। वो जो फेज था, उस फेज में एक ऐसा लगता था कि प्राइवेट लाइफ, प्राइवेट जॉब करना है, कुछ डिग्री हासिल करनी है, उसके बाद प्राइवेट लाइफ अट्रैक्ट करती थी, प्राइवेट जॉब की रादर देन गवर्नमेंट जॉब। और फ्रेंड्स भी अच्छे थे। लेकिन एक एक किस्सा सुनाऊंगा गाँव का कि बहुत वहाँ भी बहुत कुछ एक्टिविटी की जो अच्छी थी, कुछ बुरी थी। तो बुरी भी होती थी, लेकिन उसी बुरी आदतों की वजह से मेरे गांव के एक इंसान थे, वो मेरे फ्रेंड्स के घर में गए एक दिन और बोले, मेरे साथ मत घुमा करो, आपका स्कूल वेस्ट हो जाएगा, आपको बुरी आदतें आ जाएंगी, आप अपने घर का नाम डुबाओगे, ऐसा वैसा कुछ बहुत उन्होंने कुछ एडवाइस दिया था उसको। उसने अगले दिन स्कूल में आते ही मुझको बता दिया, एक इंसान आया था इस नाम का, और उसने ऐसा ऐसा कुछ बोला था। ठीक है, मैं कुछ बोला नहीं वहां पर। ये इसका लिंक मैं बताऊंगा फिर, एक ये इंसान का नाम और ये इंसिडेंट, इवेंट इंसिडेंट मैंने क्यों बीच में बोला, तो मैं लास्ट में बताऊंगा उसका।
तो हम थे 12वीं 11वीं में बारामती में। फिर उसके बाद मार्क्स कम हो गए, फिर मैंने कुछ समय अप डाउन भी किया। जो स्कूल था, कॉलेज था, 40 किलोमीटर था मेरे घर से। तो कुछ दिन मैं हॉस्टल रहा, कुछ दिन मैं बाहर फ्लैट लेकर रहता था फ्रेंड्स के साथ, कुछ दिन मैंने घर से अप डाउन भी किया था। फैमिली लाइफ में कुछ इश्यूज थे, तो अप डाउन करना पड़ा था। दैट वाज आल्सो गुड टाइम ऑफ लाइफ, क्योंकि अप डाउन करते हो तो आप डिफरेंट टाइप्स के बच्चों के साथ गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट से जाते हो, 40 किलोमीटर ट्रैवल करते हो, वापस आते हो, तो वहाँ पे कुछ ऐसे दोस्त बन जाते हैं। एक डिफरेंट लाइफ का एक एक्सपोजर मिल जाता है, वो भी एक बहुत बेस्ट पार्ट था लाइफ का। लाइफ का बेस्ट पार्ट था, लेकिन एजुकेशन का नहीं था। बिकॉज ऑफ दैट मार्क्स कम आ गए, फिर एंट्रेंस में मार्क्स कम हो गए, उसमें इंजीनियरिंग को एडमिशन भी नहीं मिल रहा। इतने कम मार्क्स। तो कॉमेडियन है ना कुछ, वो बोलता है कि उसका नंबर थे वो मोबाइल, उसके रैंक थी वो कुछ मोबाइल नंबर के टाइप की थी। तो वैसा ही मेरा भी कुछ केस था। तो इंजीनियरिंग में एडमिशन मिलना बहुत मुश्किल हो गया। फिर मैनेजमेंट कोटा से बहुत ज्यादा फीस भर के, जो कि अफोर्डेबल नहीं थी। लेकिन मदर की एक ख्वाहिश थी, फादर की एक ख्वाहिश थी कि इंजीनियर बनो। उसकी वजह से उन्होंने फाइनेंस एडजस्ट करके कुछ एडमिशन दे दिए। तो वहां से फिर एक डिफरेंट फेज ऑफ लाइफ चालू हो गया बारामती में ही। इंद्र प्रतिष्ठान का कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग है बारामती में। अभी कॉलेज और अच्छा बन गया है। जब हमने छोड़ा था तब तक वहाँ पे कुछ ज्यादा उनको प्लेसमेंट नहीं मिलती थी, लेकिन अब बहुत मिलती है। थोड़ा हैप्पीनेस भी होती है सुन के, पढ़ के, लेकिन एक रिग्रेट भी होता है, हमारे टाइप नहीं था ये। ठीक है, प्लेसमेंट नहीं थी, उसी की वजह से यूपीएससी थी, करनी थी। दैट वाज आल्सो गुड इन बैड सिचुएशन आल्सो। सो कॉलेज जाने के बाद फिर वही बारामती में वहाँ पे कुछ लोकल इंडस्ट्रीज है, तो लोकल इंडस्ट्रीज में प्राइवेट जॉब करनी है, यही एक टारगेट था। एक्स्ट्रा करिकुलर में भी पार्टिसिपेट करता था, कुछ इवेंट्स हो गए, स्ट्रीट प्लेस हो गए। वहाँ पे ग्रेजुअली मार्क्स बढ़ने चालू हो गए, लेकिन टॉप मैंने, जो मैंने बोला था कि 10वीं तक मैं अपने स्कूल में टॉपर रहता था, वो एक आदत बन गई थी। लेकिन उसके बाद कभी टॉपर बना नहीं। फ्रीडम का गलत इस्तेमाल फिर से। कॉलेज लाइफ में ग्रेजुअली ये इम्प्रूव हो गया है कि मार्क्स बढ़ गए। एंड ऑफ द फोर्थ ईयर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, आई गॉट डिस्टिंक्शन, फर्स्ट क्लास विद डिस्टिंक्शन। उस एक अपवर्ड ग्राफ था, उस अपवर्ड ग्राफ को कंटिन्यू करना था। एक प्राइवेट जॉब करनी थी, लेकिन क्या हो गया कि मुझको एडमिशन मिला था इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन, क्योंकि मार्क्स कम था मैनेजमेंट कोटा से। और हमारे समय में मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाज प्रेस्टिजियस ब्रांच इन इंजीनियरिंग, क्योंकि ज्यादातर जो टॉप के बच्चे थे वो मैकेनिकल हो जाते थे, उसके बाद बाकी आते थे सिविल्स वगैरह। तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन को मिलने के बाद मुझको लगा यार ये तो इंफीरियर ब्रांच है, हमको हायर ब्रांच में जाना है, मैकेनिकल में। तो मैकेनिकल में एडमिशन ले लिया सेकंड ईयर से, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर। फोर्थ ईयर में आते आते पता चल गया कि मैकेनिकल की डिमांड कम हो गई, अब आईटी का जमाना है। और मैकेनिकल में ज्यादातर 20-25 हजार मिल रहे हैं, और वर्क भी ज्यादा है। सुबह जाओ 8 बजे, रात को घर आओ 8-9 बजे। तो सोचा कि रादर देन गोइंग फॉर दिस काइंड ऑफ शेड्यूल, हम क्या करते हैं, 1-2 साल पढ़ाई कर लेते हैं, फिर गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा तो फिर सब ठीक हो जाएगा, एक लड़की भी अच्छी मिल जाएगी। तो कुमारों में गवर्नमेंट जॉब वालों को मिल जाती है। दैट वाज नॉट द प्राइमरी मोटिवेशन, टू बी ऑनेस्ट। लेकिन बचपन से ड्रीम नहीं था कि यूपीएससी देना है। घर में कोई ऑफिसर नहीं था जो बता सके कि पढ़ाई कैसे करनी है। तो पहली चीज ये की कि डिसाइड करने के बाद कि यार यूपीएससी करनी है, तो पहली चीज ये की कि कोचिंग को एडमिशन ले लिया। बिकॉज एक एरिया था, ग्रे एरिया था, जो मालूम नहीं था करना क्या है आगे, कोई बताने वाला था नहीं। कब तो ऐसा डिसाइड लगा किया कि यार, यूपीएससी करना है सोहम? ये कब लगा था? क्योंकि जब लगा कि यहाँ से प्लेसमेंट का कोई सीन नहीं बन रहा है, तब आपको लगा कि यूपीएससी करना है? नहीं, मेरा प्लेसमेंट में हो जाता। मुझको कॉल भी आया था एक लोकल जो इंडस्ट्री थी, उनका इंटरव्यू कॉल भी आया था, लेकिन मैं गया नहीं। कॉलेज वालों ने भी मुझको फोन करके परसुएट करने की कोशिश की कि तुम जाओ, ये जॉब करो, क्योंकि कॉलेज में जो डिसिप्लिन नहीं था मुझ में, ज्यादातर बच्चों में नहीं होता। और एक क्रूड आइडिया लग जाता है टीचर्स को, ये आगे क्या करने वाले हैं। हम बोल जाते हैं यार देखेंगे, गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई करेंगे, एग्जाम्स देंगे। और कॉलेज इंजीनियरिंग डेज में इतना अच्छा ना होने के कारण टीचर्स को भी पता था ये इसने एग्जाम नहीं देना चाहिए, इसको प्राइवेट जॉब में ही डालना है हमको। उन्होंने 3-4 बार कॉल किए थे, ये एक लोकल इंडस्ट्रीज का इंटरव्यू होगा, तुम आओ।
हम करेंगे कुछ, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन मैंने मेरे एक फ्रेंड को बोला कि तुम जाओ, एक जगह है तो मुझको तो कुछ अलग ही है दिमाग में। हाँ। तो वहां पे दो ऑप्शंस थे फिर। एक था एक स्टेट की एग्जाम दो, स्टेट सर्विस की, और एक था कि यूपीएससी देना है। तो हम्म। फिर पहले इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होता है कि अपनी इंग्लिश वीक है, एग्जामिनेशन एमसीक्यू टाइप एग्जामिनेशन नेवर सूटेड मुझको, उसमें कभी नंबर आए ही नहीं। जैसे कि एग्जाम्पल था एंट्रेंस एग्जाम ऑफ इंजीनियरिंग, तो एक अलग से फेयर था उसका। अरे ये गवर्नमेंट के एग्जामिनेशन, उसमें तो एमसीक्यूज होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं, तो ऑलरेडी हाफ हाँ। बैटल वाज लॉस्ट, अब हाँ। वाज फिर करना था। तो उसके बाद दो ऑप्शन जो थे, एमपीएससी यूपीएससी, फिर लगा कि एमपीएससी का थोड़ा एक न्यूज देखी थी कि रिजल्ट डिलेड है, हाँ। इंटरव्यू हो रहे नहीं रहे हैं अभी तक। फिर हम्म। उसके वजह से सोचा एटलीस्ट यूपीएससी का टाइम टू टाइम शेड्यूल, उनका नोटिफिकेशन आता है, फिर उसमें जो डेट बोली है वही उसी डेट पे उनका एग्जाम होगा। तो उसी की वजह से थोड़ा इंक्लिनेशन हो गया यूपीएससी की तरफ। और उसमें लिखना भी था, दो स्टेजेस एमपीएससी के ऑब्जेक्टिव है, डायरेक्टली इंटरव्यू, उसमें कुछ राइटिंग नहीं है ज्यादा। हाँ। तो लिखना था, ऑब्जेक्टिव कम से कम हो, इस ये दो तीन वजह से यूपीएससी करने के लिए डिसाइड किया। और लेकिन डिसाइड करने के बाद फादर या पेरेंट्स को कैसे कन्विंस किया, क्योंकि देखो बैकग्राउंड अब तक तो कुछ बहुत अच्छा हो नहीं रहा लाइफ में, और राइट राइट। फाइनेंशियल कंडीशंस भी बहुत अच्छी नहीं है। तो ऑफ कोर्स फादर और फैमिली और जो भी सपोर्ट सिस्टम है वो तो यही कहेंगे कि अब तो जॉब कर लो, है ना, कुछ तो कमा के दो घर में। और तुमने एक राइट। अनसर्टेन चुन लिया यूपीएससी जैसा, जिसमें और लंबी स्ट्रगल है। तो वो उस टाइम कन्विंसिंग का प्रोसेस कैसे था, मुझे इसमें ज्यादा इंटरेस्ट है फिलहाल। नहीं, डिबेट बहुत हुए क्या करना है आगे जाके, इंजीनियरिंग खत्म होने तक ऐसे 100% श्योर नहीं था मैं कि करना है यूपीएससी एमपीएससी। तो घर आया था मैं, घर आने के बाद फिर खेतों में काम करने लग गया। हमारा एक पोमेग्रेनेट का एक थोड़ा सा 1000 ट्रीज थे, तो उसका मशागत करनी पड़ती है, तो मैं हेल्प कर रहा था उसमें, हेडफोन लगा के कुछ सुन रहा था यूपीएससी का एक बारे में कुछ इनको मिल जाए। ऐसे सुनते सुनते फिर आइडिया आ गया कि आज बोल देंगे कि यूपीएससी करना है घर में। तो बोल दिया यूपीएससी करना है। तो फादर थी, मदर थी। फादर वॉज अ फार्मर, मदर इज अ फादर इज अ फार्मर, मदर इज अ प्राइमरी स्कूल टीचर। फादर थोड़े रियलिस्टिक, क्योंकि ज्यादातर फाइनेंसेस उन्होंने हैंडल किया था, क्या करना है आगे, प्लानिंग ऑफ फैमिली वगैरह वगैरह। मदर वॉज लिटिल बिट आइडियलिस्टिक। सी उनको क्या था कि अच्छा हो वही करना है, अगर तुम्हारे पास दो ऑप्शन है उसमें से अच्छा एक है तो अच्छा वाला ही करना है, कोई भी हो, कोई भी इशू। तो एक आइडियोलॉजिकल बैटल थी हमारे घर में भी। करना क्या है, फादर को बोला तो फादर बोल दिए कि अब तुम्हारा इंजीनियरिंग हो चुका है, अभी एक जॉब पकड़ लो, और जॉब पकड़ के करते करते कर लो यूपीएससी। लेकिन पहले मैं बोल चुका हूँ कि मेरा इंग्लिश वीक है, मेरा होगा या, इसमें आधी बैटल तो हमने लॉस्ट कर दी थी पहले ही, बिकॉज ऑफ मेनी रीजंस। तो बोला जॉब कर लिया तो मैं हो ही नहीं सकता, मेरा टाइम वेस्ट जाएगा। तो हाँ। मदर मेरे साइड थी, तो मेजोरिटी हो गई 2:1। डिसीजन ले लिया, जाना है यूपीएससी करना। ग्रेट। देन दे अरेंज्ड फाइनेंसेस, जो पुणे की कोचिंग इंस्टीट्यूट थी उसके पेमेंट इंस्टॉलमेंट्स में किया, क्योंकि एंटायर अमाउंट यू आर नॉट कैपेबल ऑफ फुलफिलिंग दैट इन वन गो। बारामती से तो पुणे, अब आप बारामती से बारामती से पुणे चले बारामती से घर आया पहले। घर आए थोड़ा फिर। 2-3 महीने घर रहा, फिर वहां से एक्चुअली पुणे गए। तो तीन मित्र थे हम, तीन मित्रों ने एक रूम ले लिया वहां पे। तो तीन बाकी भी लोग थे उस फ्लैट में। 2 BHK था, 8 बंदे रहते थे। कोई प्राइवेट जॉब करता था, कोई लॉ करता था, कोई कंप्यूटर आईटी इंजीनियर था, और हम दो तीन लोग यूपीएससी वाले थे। मतलब इंडिया का जैसा डाइवर्सिटी वैसा डाइवर्सिटी हमारे फ्लैट में भी था, कि डिफरेंट एरिया से लड़के आके रह रहे थे वहां पे। हाँ। फिर इशू तो नहीं था, कोई लोगों को पढ़ाई करनी है, कोई जॉब करके आए उनको एंजॉय करना है, लेकिन मैनेज कर लिया वहां पे हमने। तो ग्रेजुअली 2-3 इंस्टॉलमेंट में हमने मैंने फी भर दी। एक लास्ट के इंस्टॉलमेंट में उन्होंने कुछ डिस्काउंट दे दिया, तो वो भी बहुत एक हैप्पी मोमेंट था कि कुछ तो फीस कम कर दी उन्होंने। तो डिस्काउंट क्यों दिया, क्योंकि आप अच्छे स्टूडेंट थे? शायद उनका कुछ ऑफर था उस समय, अच्छा। अच्छे स्टूडेंट नहीं थे, ऑफर के चलते उन्होंने दे दिए, मुझको मालूम नहीं था, अनएक्सपेक्टेड था। अच्छा, बिकॉज सो ऑफ दिल्ली अनएक्सपेक्टेड। जाना बहुत बड़ी बात थी क्या? गांव से दिल्ली जाना बहुत बड़ी बात थी जो आपने पुणे ही चुना?
आप दिल्ली भी आ सकते थे, क्या वो बहुत ज्यादा पड़ जाता फाइनेंशियली बहुत ज्यादा जाने का ऑप्शन? फाइनेंशियल इशू था। फाइनेंशियल इशू था मोस्टली, बिकॉज दिल्ली जा आता तो शायद 20-30 थाउजेंड लग जाते थे इसमें। पुणे में हो जाता था 7-8 हजार में। तो पुणे वॉज अफोर्डेबल, एंड पुणे से भी सिलेक्शन होती है, तो इसी की वजह से सोचा अगर पुणे से नहीं होगा तो दिल्ली से भी नहीं होगा, और दिल्ली से होता है तो पुणे से भी होना चाहिए। इसकी एग्जैक्टली। वजह से एक साल में डिसाइड किया कि पुणे में रह के कोचिंग वहां से करेंगे। लेकिन अभी तो रियल टेस्ट हमारा चालू हुआ था, यूपीएससी करने का डिसीजन तो ले लिया, लेकिन आगे चल के बहुत ज्यादा कुछ परेशानियां होनी थी। तो पहले 1-2 दिन हम गए क्लास में, तीनों मित्र एक साथ, और जाने के बाद 300-400 लोग बच्चों का क्राउड था, और सभी यूपीएससी करने आए थे। हमको लगा पहले हम तीन ही लोग यूपीएससी कर रहे हैं, फिर जब वो 300 लोग देखे यूपीएससी करने वाले, तो फिर और हाफ बैटल वाज लॉस्ट अर्लियर, हाफ में से फिर 25% अगेन लॉस्ट, कॉन्फिडेंस वाज डाउन। ये तो पुणे के बच्चे हैं, यहाँ से पढ़े हैं, दे आर वेरी गुड इन इंग्लिश, देयर मैनर्स आर वेरी गुड देन अस। तो सभी सभी फैक्टर से लग रहा था कि हमारा होगा नहीं होगा मालूम नहीं, इनका होगा जरूर, बाकी लोगों का। तो फिर क्लासेस चालू हो गए, और हमारा इंग्लिश तो वीक था तीनों लोगों का। तो क्लासेस में कुछ डाउट पूछते थे बच्चे, सर कुछ क्वेश्चंस पूछते थे, तो बच्चे जवाब देते थे। तो एक दिन सर ने क्या बोला कि कुछ क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन ठीक से याद नहीं है, क्वेश्चन था, और एक लड़की थी, पुणे की ही थी, मैंने उससे पता चल रहा था एक अर्बन एरिया में पली बड़ी लड़की है, एकदम वेल मैनर्स। तो उसने उठ के जवाब दे दिया कि आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज पीसफुल को एग्जिस्टेंस। और को एग्जिस्टेंस शब्द तो हमने लाइफ में पहली बार सुना पुणे में आके। हमारी तो फट गई वहां पे तीनों की भी। हमने एक दूसरे की तरफ देखा, फिर बोले बाद में डिस्कस करेंगे इसको। वो पीसफुल कोएग्जिस्टेंस शब्द दोनों एक साथ सुन के हमको लगा हमारा यूपीएससी जिंदगी भर कभी नहीं निकलेगा। हमने उस पे इंजॉय किया उस सबको बाहर आके। हम कितने वीक है उसके ऊपर हम हंसे एक दूसरे से। फिर क्या हुआ, 1-2 दिन बाद फिर वही लड़की उठी, उसने फिर जवाब दे दिया पीसफुल कोएग्जिस्टेंस। फिर हमें लगा अरे यार ये बहुत तेज लड़की है, ये बहुत अच्छे से आंसर दे रही है। तीसरी बार फिर तीसरे 2-3 दिन बाद फिर एक क्वेश्चन, फिर उसने बोला पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, फिर सर ने उसको डांट दिया, क्या हर बार पीसफुल कोएग्जिस्टेंस बोल रहे हो आप, ये गलत है अभी। तो फिर जान में जान आ गई। हाँ, कॉन्फिडेंस वापस। हम्म, कुछ तो है जो कुछ गलत बता रहे हैं पुणे वाले को। तो ऐसे लाइफ चल रही थी। फिर एक पहला अटेम्प्ट में करने का एक ट्रेंड था वहां पे, क्लियर द यूपीएससी इन फर्स्ट अटेम्प्ट। तो हमको भी लगा था हम भी करेंगे फर्स्ट अटेम्प्ट में, हमारे इंग्लिश वीक है, कोई इशू नहीं, हम कर लेंगे फर्स्ट अटेम्प्ट। तो तीनों ने बैठ के प्लान कर लिया एकदम स्ट्रिक्ट, 8 बजे जाएंगे तो जाएंगे, 8:30 बजे खाना खत्म है तो खाना खत्म, 8:30 से 9 करंट अफेयर्स करेंगे तो करना ही है। इतना स्ट्रिक्ट टाइम टेबल मैंने जिंदगी में कभी बनाया नहीं था, और बाकी सबको एडवाइस करूंगा इतना स्ट्रिक्ट टाइम टेबल बनाना नहीं है। हाँ, वो हेल्प नहीं करता है, वो काउंटर प्रोडक्टिव बन जाता है फिर। राइट। फिर जो प्लानिंग बनाया था, जो यूपीएससी सिलेबस का बर्डन था, इंजीनियरिंग होने तक कुछ आइडिया नहीं यूपीएससी करना, उसके बाद एक साल में एडमिशन ले लिए यूपीएससी में कोचिंग में। उसके बाद डिसाइड कर दिए कि पहले अटेम्प्ट में निकालना है, पहले अटेम्प्ट में निकालना है, तो सर बोले दिसंबर के पहले आप अपना सिलेबस एक बार खत्म कर दो। एडमिशन हमने लिया है अगस्त में, अगस्त नवंबर सितंबर 4-5 महीनों में यूपीएससी का पूरा सिलेबस खत्म कर दो, ऐसे सर बोल दी। फिर हमने डिसाइड कर लिया खत्म करना है तो करना है। तो एक प्लानिंग हो गया एकदम स्ट्रिक्ट, सांस लेने को भी टाइम नहीं है उसमें, पढ़ो पढ़ो सिर्फ पढ़ो। तो जो होना था, बिकॉज ऑफ दिस, वो हो गया। स्ट्रेस एंजाइटी चालू हो गई, मुझको ज्यादा थी, बाकी दो दो लोग चिल थे, उनको कुछ फर्क नहीं पड़ता था इससे। तो फिर स्ट्रेस एंजाइटी, स्लीपलेसनेस, ये चालू हो गया। बाल झड़ना चालू हो गए, एक उसका भी एक एक लिंक थे उससे, स्ट्रेस से एंजाइटी से। ग्रेजुअली साइड इफेक्ट्स ऑफ यूपीएससी, तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट फेसेस, तो हमने भी फेस करना चालू कर दिया। बाकी दो चिल थे, आपको ज्यादा था क्योंकि आपके स्टेक्स ज्यादा थे, बाकी दोनों के स्टेक्स थोड़े कम थे। आपके यस, स्टेक्स बहुत हाई थे, है ना? स्टेक ज्यादा था, करना ही था। मेरे गांव में जब हर साल पहला नंबर आता था मुझको, मेरा,
अगर गांव में किसी को पता चल रहा है कि ये यूपीएससी कर रहा है लड़का, तो एक था कि फिर से पहले अटेम्प्ट में निकालना है, वरना ना पड़ जाएगी गाँव में जाके। हम्म, इसकी वजह से और बाकी भी चीजें थी, घर का कंडीशन था, मदर की होप्स थी कि हाँ, मेरा लड़का भी कुछ ना कुछ बनेगा। फादर्स को भी लगता था, डायरेक्टली नहीं बोलते थे लेकिन हाँ, लगता था उनको भी कुछ ना कुछ बनना चाहिए। right है। तो बर्डन ऑफ एक्सपेक्टेशन, स्ट्रेस इम्प्रॉपर एंजाइटी, प्लानिंग, स्ट्रेस एंजाइटी, एंजाइटी। स्ट्रेस, यस, स्ट्रेस, हाँ, एंजाइटी, हर बार दिमाग में वही कि टारगेट क्या है, आगे क्या करना है, पीछे पढ़ाई अच्छे से हुई नहीं, टारगेट फिनिश नहीं हो रहे क्योंकि टाइम टेबल प्रॉपरली बनाया नहीं है। फिर अभी टारगेट नहीं मीट हो रहे तो दिसंबर तक सिलेबस नहीं खत्म होगा, उसके बाद प्रीलिम्स की तैयारी नहीं कर पाएंगे, प्रीलिम्स रह जाएगी। और अगर प्रीलिम्स रह जाएगी तो फिर फादर को फेस करना पड़ेगा, जो बोले थे जॉब करते करते करना वरना लॉस है तुम्हारा। तो वही सब इश्यूज में स्ट्रेस एंजाइटी चालू हो गई, पुणे में था मतलब मैं। और उस स्ट्रेस एंजाइटी के अलावा बाकी साइड इफेक्ट्स भी होना चालू हो गए। फिर हाइपरटेंशन होता था, कभी कभी हेयर फॉल होता था, तो डॉक्टर को कंसल्टेशन बढ़ गए ये मेनली। स्ट्रेस ये स्ट्रेस और एंजाइटी और जो डिप्रेशन हो रहा है, ये आपने कम्युनिकेट कैसे किया अपने घर वालों को, खासतौर पे गांव में? बिकॉज आजकल शहरों में भी कम्युनिकेट करना बहुत मुश्किल होता है। नहीं, कम्युनिकेशन का सवाल ही नहीं। मेरे को खुद को मालूम नहीं था कि मुझको स्ट्रेस है। अच्छा, आप डिस्कवर नहीं कर पाए उस चीज को? मुझको एंजाइटी है, मुझको सिम्टम्स थे, मुझे मालूम नहीं है स्ट्रेस एंजाइटी होता है ऐसा। हम्म। मेरे को क्या हुआ मुझको ही मालूम नहीं, तो आप ऐसा था। डॉक्टर के पास क्या कह के गए? घर वालों को क्या कहा कि मुझे क्या हो रहा है, मुझे और डॉक्टर के पास जाना है? थोड़ा चेस्ट में पेन होता था कभी कभी, हैंड में पेन होता था एक, तो हाँ, उसकी वजह से डॉक्टर के पास गया था। तो डॉक्टर को भी बोला नहीं मैं स्ट्रेस एंजाइटी। डॉक्टर भी चेक करते थे बीपी वगैरह, फिर बोलते थे, कुछ मेडिसिन देते थे टू फाइट द इशू ऑफ हाइपरटेंशन वगैरह। तो ओपनली कभी आया नहीं है स्ट्रेस एंजाइटी, ना ही डॉक्टर के पास, ना ही मेरे पास, ना ही घर वालों के पास। अभी जब मैं आउट ऑफ द प्रोसेस हूँ, यदि अब मैं आउट ऑफ द स्ट्रेस एंजाइटी पीरियड हूँ, अभी जो मेरी चल रहा है अभी, उससे मैं कंपेयर करता हूँ तो लगता है यार ये स्ट्रेस था, एंजाइटी था। अभी हम खुल के बात करते हैं उसको। जो भी हम्म, मेरे पियर्स थे, कलीग्स थे जो पढ़ाई करते थे उस समय, तो हम्म, हम खुल के बात करते हैं, डिस्कस करते हैं। और ग्रेजुअली जो भी मैंने सीखा है कैसे मैनेज करना है इसको, आई शेयर विद देम। हम्म, समटाइम्स इट हेल्प देम, समटाइम्स इट नॉट। तो ये चलता रहता है। तो स्ट्रेस एंजाइटी था। तो ऐसा लगता था कि प्राइवेट जॉब कर लेते तो ठीक रहता था, यूपीएससी करने आ गए, फिर यूपीएससी तो नहीं निकल रहा और स्ट्रेस एंजाइटी भी आ गई, फ्री में मिल गया उसमें यूपीएससी के ऑफर में। लेकिन ये ठीक था। अभी लगता है स्ट्रेस एंजाइटी एक बार तो आना चाहिए एक लिमिट में। फिर वो अगर हमने उसको टैकल कर लिया, नथिंग इन लाइफ कैन ट्रबल यू। एक हम्म, बार आप उस फेज से ऊपर आ गए ना, तो लाइफ में आपको कोई चीज ट्रबल नहीं करेगी। यू विल हम्म, फेस एनीथिंग। हम्म। सो एक उसका नेगेटिव था स्ट्रेस एंजाइटी का है, और एक पॉजिटिव भी है। तो आप अब ऊपर इफ यू कैसे बीट आए? दैट। ऊपर कैसे आए? रैंक आने के बाद आए कि उसी प्रिपरेशन में आ गए थे? मैं प्रिपरेशन में स्ट्रेस एंजाइटी में फेस करता रहा। एक एक समय ऐसा है कि मैं सिलेबस थोड़ा कंप्लीट कर लिया मैंने, मोस्टली 70-80%। जब इस यूपीएससी का बर्डन था, यूपीएससी सिलेबस का जो बर्डन था, जब एक बार उसको मैंने कवर कर लिया मेजोरिटी में, एक बार प्रीलिम्स निकल गया, मेंस नहीं निकला था, दूसरी बार प्रीलिम्स मेंस निकल गया, तो ऐसे जब जब मेरा पीडीएफ में नाम आता था, तो एक लगता था कि हमारा कुछ प्रिपरेशन हुआ है। जो भी ह्यूज माउंटेन था यूपीएससी सिलेबस का, हमने एक बार उसको कवर कर लिया है, तो उसका फियर जैसे जैसे कम हुआ, वैसे स्ट्रेस एंजाइटी कम कम होती गई। हम्म, अभी अभी भी स्ट्रेस एंजाइटी होती है कभी कभी अगर शेड्यूल फॉलो ना हो, लेकिन मैं उसको वो सीख गया हूँ कैसे उसको टैकल करना। हाँ, हार्डली 10-15 मिनट्स एंड आई विल टैकल दैट। सो हम्म, ग्रेजुअली पुणे में आने के बाद लाइब्रेरी नहीं लगाई थी, क्योंकि ज्यादा 500 रुपये घर से कम जो बजट आता था उसमें सब कुछ अ, निकल जाता था, तो फिर 500 रुपये एक्स्ट्रा क्यों स्पेंड करने। हम्म, इफ आई हैव टू मैनेज, घर की फाइनेंशियल सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं है, तो मुझको ये लग्जरी नहीं है कि ऐसी लाइब्रेरी लगाओ, या फिर जो भी मैं एक्सपेंसेस कंट्रोल कर पाऊँ उसको मुझको कंट्रोल करना है। उसकी हम्म, वजह से लाइब्रेरी नहीं लगाई, रूम पे ही अब स्टडी करता था। तो धीरे धीरे स्ट्रेस एंजाइटी के साथ बैटल चालू थी। कभी कभी बहुत डिमोटिवेट होता था कि होगा नहीं, और स्ट्रेस एंजाइटी कभी खत्म होगी नहीं। एक डीप, बोलते हैं ना, डीप ट्रेंच में जाके फंस गया हूँ अपने, बाहर नहीं निकल पाऊंगा। हम्म, डीप ओशन में, डीप ट्रेंच में जाके
मैं अटक गया वहां पे, अभी बाहर निकलना बहुत मुश्किल है। तो नेगेटिव थॉट्स भी आते थे। हम्म। ग्रेजुअली 2017 तो ये अगस्त जो में कोचिंग ज्वाइन किया। योगा मेडिटेशन वगैरह ट्राई नहीं किया उस टाइम क्या? योगा किया था मैंने प्राणायामा की थी। मैंने क्या किया था, कपालभाति करता था मैं। कपालभाति करने के बाद मेडिटेशन करता था, हम्म। अनुलोम विलोम करता था। हम्म। लेकिन ये था कि यूट्यूब पे कुछ रैंडम वीडियो देख ली कि मेडिटेशन करना कैसा है, योगा करना कैसा है, प्राणायाम करना कैसा है। तो फिर एक्चुअली हम ठीक तरीके से करते गारंटी नहीं है। मेरे हम्म। साथ शुरुआती फेज में वैसा ही हुआ कि मेडिटेशन करना चालू किया था। मेडिटेशन करोगे तो क्या होना चाहिए, मेडिटेशन करने के बाद आपका स्ट्रेस कम होना चाहिए, आपकी एंजाइटी कम होनी चाहिए। हाँ। लेकिन मेरे बारे में उल्टा हुआ था, वो डबल होती थी। मेडिटेशन का पीरियड खत्म होने के बाद वो डबल होती थी। क्यों? मेडिटेशन का तरीका शायद गलत हो, या फिर इफ आई हैव स्पेंट 30 मिनट्स इन मेडिटेशन, उसे 10 मिनट्स। और मेरा आगे का प्लान था, मुझको पहले टाइम में निकालना था, दिसंबर तक सिलेबस कंप्लीट करना था। तो 10 मिनट मैंने जो प्लान किया था उसको ना देके मैंने मेडिटेशन को दे दिया, उसका एंग्जाइटी अलग से। प्राणायाम को देते उसका एंग्जाइटी अलग से। तो फियर रहता है ना, पहले पहले टाइम में तो फियर बहुत रहता है कि अरे हम पीछे रह जाएंगे, सिलेबस नहीं कंप्लीट होगा, यूपीएससी कैसे निकलेगा। ये सारी चीजों का एक आउट आउट प्रोडक्ट था वो, स्ट्रेस एंग्जाइटी। तो हम्म। ग्रेजुअली मैंने बंद भी कर दिया वो मेडिटेशन, जो भी प्राणायाम था मैंने बंद कर दिया कि मेरे को सूट हो नहीं रहा है। हम्म। rather than I have to give my time to finishing syllabus। तो फिर वही चालू हो गया 2017 अगस्त से कोचिंग की थी, 2018 जून जुलाई अगस्त तक चली। 2019 का अटेम्प्ट प्लान किया था। 2018 का भी देने वाले थे, लेकिन ये जो सारे इश्यूज थे। उसके बाद एक टीचर थे यहाँ के जो इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ाते थे पुणे में। तो उन्होंने एडवाइस किया था, अगर आपका कॉन्फिडेंस नहीं, आपके मार्क्स आ नहीं रहे मॉक में अच्छे, तो आप ये अटेम्प्ट स्किप कर दो, 2019 वाला अच्छे से पढ़ाई करके फिर देना। दैट एडवाइस वर्क फॉर मी। हमारा 3 फ्रेंड्स का ग्रुप था, एक ने वो बात मानी नहीं। अभी उसका सिर्फ एक अटेम्प्ट बचा है, एक बार ही प्रीलिम्स निकल पाया है वो। तो कभी कभार हमको टीचर्स का सुनना भी चाहिए, क्या बोल रहे हो। वो भी एक लर्निंग थी वहां से। तो पहला अटेम्प्ट 2019 में दिया। स्ट्रेस एंग्जाइटी थी उस वक्त भी। और एग्जाम के पहले दिन सो नहीं पाया था उसी की वजह से, स्लीपलेसनेस थी। 10 बजे अगर सो जाओ तो 1-2 बजे तक, कभी कभी 3-4 बजे तक नींद आती नहीं थी। अच्छा। बार बार वही थॉट माइंड में, क्या क्या रिवाइज किया आज, फिर वो कल क्या करना है। तो सिचुएशन वाज बैड आई थिंक। एग्जाम के पहले दिन भी सो नहीं पाया था मैं। मेरा फ्रेंड था, वो भी शायद थोड़ी बहुत टाइम तक वो नहीं सो पाया था, लेकिन वो अंत में सो गया वो। सुबह उठने के बाद फिर एग्जाम सेंटर गया, पहली बार यूपीएससी का कोई एग्जाम देने गया था वहाँ। मिक्स फीलिंग थी, होगा या नहीं होगा ये कुछ पता नहीं था। लेकिन जो मॉक टेस्ट थे उसमें नंबर अच्छे आते थे मेरे। हाँ। उसकी वजह से एक थोड़ा फीलिंग था कि हो जाएगा। तो ये दे दिया, प्रीलिम्स दे दिया। और आने के बाद आंसर की चेक कर दी। आंसर की चेक करने के बाद मालूम चला कि स्कोर आएगा 100 के आसपास। उस साल कट ऑफ था 98, तो ऑन बॉर्डर था। तो गारंटी नहीं थी। उससे पहले शायद 105 था कट ऑफ। हाँ, 105, वन जीरो तो सेवन हाँ। हाँ, तो लोग बोल रहे थे कि फिर 105 रहेगा। और मेरे नंबर थे कुछ 100 to 104, ऐसे कुछ वेरिएशन था। तो लग रहा था कि नहीं होगा। लेकिन एक तरफा ये भी लगता था, कुछ बोलते थे कि कट ऑफ कम जाएगा, पेपर वॉज डिफिकल्ट, 98 तक आएगा। तो फिर ऐसा भी लगता था कि हो भी सकता है। तो मिक्स फीलिंग थी उसी में। फिर प्रिपरेशन रिज्यूम कर ली, लेकिन डेडिकेटेड जैसा चाहिए एक सिलेक्टेड कैंडिडेट कैसे पढ़ता है प्रीलिम्स के बाद, वैसा नहीं था। कोई गाइडेंस करने के लिए था नहीं। किसी फैकल्टी को अप्रोच करूं, ये करेज नहीं था मन में। करेज बोल सकते हैं, इंफेरियोरिटी कॉम्प्लेक्स बोल सकते हैं। बिकॉज ऑफ दैट यूट्यूब पे वीडियोस देखी टॉपर्स की, उन्होंने कुछ बोल दिया तो अपनी खुद की थोड़ी थोड़ी उठा के अपनी खुद की स्ट्रेटेजी बना ली। टाइम कम है, आफ्टर 20-25 डेज रिजल्ट आया, उसमें सिलेक्शन हो गया था। और पीछे के 20-25 डेज ऐसे वेस्ट हो गए थे, कुछ ज्यादा प्रोडक्टिव थे नहीं। थोड़ा हाँ। बहुत किया था लेकिन ज्यादा नहीं था। तो उसके बाद प्लानिंग की, फिर रिवीजन नहीं हो पाया, प्रॉपर से पढ़ाई नहीं हो पाई, तो वैसे ही चला गया एग्जाम मेंस देने मुंबई में। रिलेटिव्स के पास गया था। और
सिविल सिलेक्टेड पे किसी का वीडियो देखा था कि आप अगर पूरा पेपर कंप्लीट करोगे तो आपको इंटरव्यू कॉल आनी ही आनी है। तो प्रिपरेशन ठीक नहीं थी, प्रिपरेशन कंप्लीट नहीं थी, लेकिन एक मन में था इंटरव्यू कॉल आने के लिए जरूरी क्या है, आप पेपर कंप्लीट कर लो, इंटरव्यू कॉल आ जाएगा। फिर एक टारगेट था, पेपर कंप्लीट करना। तो सारे पेपर कंप्लीट कर दिए। एक GS 3 का पेपर था, वहां पे कुछ लिखने के लिए कुछ आ नहीं रहा था मन से, क्या लिखना है आगे कुछ सूझ नहीं रहा था एक्चुअल एग्जाम। तो कुछ भी लिख दिया, बड़ा बड़ा अक्षर निकाल के पेपर कंप्लीट करने के लिए। तो फिर एग्जाम्स फिनिश होने के बाद तो जब आ रहा था तो पॉजिटिव जो चीजें थी जो मैंने मेंस में की थी उस पर ज्यादा फोकस था कि मैंने डायग्राम अच्छी निकाली है, इंट्रोडक्शन कुछ क्वेश्चन में अच्छा दिया है। ऐसा लग रहा था इंटरव्यू कॉल तो आनी ही आनी है। पेपर भी कंप्लीट किया है फर्स्ट थ्योरी के अनुसार, और अभी थोड़ा बहुत लग भी रहा है, कुछ कंटेंट भी अच्छा लिखा। ऐसा लगा कि यार इंटरव्यू कॉल तो आना ही चाहिए। उस साल हो गया रिजल्ट डिले बिकॉज ऑफ कोर्ट केस। और जब रिजल्ट आया रात को 1:30 बजे कुछ, और राइट। मैं 6 बजे उठता हूँ, रात को सो गया, मालूम नहीं था रिजल्ट आने वाला। तो 6 बजे उठने के बाद टेलीग्राम पे नोटिफिकेशन देखा, UPSC CSC मेंस रिजल्ट आउट। चेक किया, नो रिजल्ट फाउंड। विद इन 2 मिनट्स आफ्टर वेकिंग अप एक झटका लगा था थोड़ा कि पॉजिटिव तो बहुत किए थे लेकिन क्यों नहीं आया था इंटरव्यू पर। तो एकदम से 180 डिग्री टर्न हो गया। जो अप्रोच था कि मैंने पॉजिटिव क्या क्या किया है, वहां से वो चेंज हो गया कि मैंने निगेटिव्स क्या क्या किया। तो निगेटिव्स आइडेंटिफाई करना चालू किया कि एक एक निगेटिव्स क्या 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 ऐसे पॉइंट्स हैं जिसमें हमको इम्प्रूवमेंट करना। तो एक ऐसा पॉइंट था उसमें कि गाइडेंस करने के लिए कोई नहीं था, उसको किसी ना किसी की गाइडेंस चाहिए। प्रॉपर मैं जो कर रहा हूँ वो ठीक है या नहीं, मैं जो पढ़ रहा हूँ वो ठीक है या नहीं, मैं जो लिख रहा हूँ वो ठीक है या नहीं। तो फिर घर में था, पुणे से घर वापस आया था क्योंकि मुझको एक्सपेंसेस कम करने थे। मैंने सोचा अभी फाउंडेशन कंप्लीट है, पुणे से कर सकते, पहले सोचा था दिल्ली से कर सकते तो पुणे से कर सकते, फिर सोचा पुणे से कर सकते तो घर से भी कर सकते। तो वापस आ गए घर पे, स्ट्रेस एंजाइटी भी लगा थोड़ा कम होगा, अच्छा फूड मिलेगा। तो स्ट्रेस एंजाइटी फैमिली से बात करके वो भी इशू कम हो सकता है, मॉडरेट हो सकता है। बिकॉज ऑफ ऑल दिस रीजंस आई केम बैक टू होम। एंड उसके बाद रिजल्ट आया था, उसके बाद इश्यूज हाईलाइट किए। फिर सजल सर से कांटेक्ट हो गए, सजल सर से बोला, मैं उनको मैंने मेरे आंसर्स दिखाए। एंड लकीली इवन दो कोविड का बहुत नुकसान हुआ हमको, बहुत सारे लोगों ने अपने प्राण गंवाए, इकोनॉमी का नुकसान हो गया, लेकिन कोविड वाज समथिंग गुड फॉर मी। आफ्टर कमिंग इन कांटेक्ट विद सजल सर आई गॉट सम टाइम टू इम्प्रूव माय मेंस। प्रीलिम पोस्टपोन हो गया तो मैं टेस्ट लिख पाया वहां पे, मेंस के रिजल्ट के बाद इम्प्रूवमेंट कर पाया। फिर प्रीलिम्स दिया, प्रीलिम्स इस बार अच्छे से हुआ। फिर एक कॉन्फिडेंस है अब कर लेंगे। सजल सर के गाइडेंस में था, या पुणे में तुकाराम सर है उनके गाइडेंस में, GS में PSIR में अराउंड 80 मार्क्स इंक्रीज हो गए। GS में बहुत। पहले अटेम्प्ट में 364 थे। फिर मेरा इंटरव्यू कॉल 20 नंबर से रह गया पहले अटेम्प्ट जब मैंने दिया। तो सेकंड अटेम्प्ट में विद प्रॉपर प्लानिंग, विद प्रॉपर गाइडेंस, GS में 40, अराउंड 40, एंड ऑप्शनल में अराउंड 40। ऑप्शनल ऑप्शनल में शायद 50 थे, नहीं 46, ऑप्शनल में 46 इम्प्रूवमेंट, एंड GS में 37, ओके। टोटल 83। 83 स्कोर इम्प्रूव। 20 मार्क्स से इंटरव्यू कॉल रह गया 83, विद प्रॉपर प्लानिंग, विद प्रॉपर एग्जीक्यूशन। और जब आप एक प्रॉपर प्लानिंग करते हो, जब आप एक प्रॉपर एग्जीक्यूशन करते हो, उसका प्लान अच्छे से बनाते हो, किसी को कंसल्ट करते हो, तो फिर प्लान अच्छा बनता है, आपके टारगेट अचीव होते हैं, फिर स्ट्रेस एंजाइटी की जो इशू है तो ग्रेजुअली ग्रेजुअली वो भी कम हो जाता है। तो मैंने वहाँ पे 83 मार्क्स कवर कर लिए, इंटरव्यू कॉल आगे आना ही था, इतने मार्क्स इंप्रूव कर दिए थे। तो इंटरव्यू के लिए गया जब मैं दिल्ली पहली बार, तो एक दो तीन मित्र थे यहाँ के, दिल्ली में कोई फ्रेंड नहीं। दिल्ली में कौन पढ़ाई कर रहा, बहुत सारे महाराष्ट्र के लड़के थे लेकिन किसी के साथ पहचान नहीं थी। सिर्फ एक इंसान था जिसके साथ पहचान थी, वो थे सजल सर। दिल्ली में कोई ना कोई है वहां पे, तो सजल सर के कांटेक्ट में था मैं। दिल्ली में पहली बार आया। अ, शायद उस टाइम पे दिल्ली में बहुत तेज बारिश हो रही थी, तो जो हवाई जहाज था वो भी लैंड नहीं कर पाया था ठीक से। तो मेमोरीज में चला गया वो, दिल्ली में पहली बार गया था तो आसानी से लैंडिंग हुई नहीं थी। उसके बाद वहाँ पे महाराष्ट्र सदन में गया, वहाँ पे रहा, अच्छे से प्रिपरेशन की, इंटरव्यू में गया। इंटरव्यू जाने के बाद मैंने मॉक भी दिए नहीं थे इतने,
पुणे में एक दो दिए थे, दिल्ली में दे नहीं पाया था। और एकदम इंटिमिडेटिंग एनवायरनमेंट था यूपीएससी भवन का मेरे लिए। इतना है नहीं, वो चौबे सर तो बहुत कॉन्फिडेंट देते हैं बच्चों को, लेकिन मेरे लिए नहीं था वो। बिकॉज ऑफ दैट अंदर बिताया गया, मास्क थे, कोविड था, उन्होंने ट्रैवल रीइंबर्स कर दिया है। वो एक अच्छी चीज थी। ट्रैवल का जो भी एक्सपेंसेस था एरोप्लेन का, यूपीएससी ने वापस कर दिया, वो एक अच्छी चीज हुई थी उस दिन। फिर इंटरव्यू के लिए मेरा लास्ट था उस दिन का। हाँ। मेरे आगे थी, गुप्ता नाम था उनका, वो आईएएस है, पंजाब का। अच्छा। उनका नाम याद नहीं है अभी। 58 कुछ रैंक था उनका, हम्म। 2020 सीएससी में। हम्म। तो हम बोल रहे थे, तो उन्होंने मुझको पूछा कि कौन सा अटेम्प्ट है, कहाँ से आए हो वगैरह वगैरह। मैंने बोला दूसरा अटेम्प्ट है, पुणे से आया हूँ। तो मैंने उनको पूछा आपका कितना है, आप कहाँ से हो, तो उन्होंने बोला मैं यहाँ से हूँ और मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट है। तो मैंने बोल दिया उनको वहाँ पे इन फ्लो, आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है, आप यूपीएससी इंटरव्यू के लिए आए हो, तो आपको 180 प्लस देंगे बोर्ड वाले। अच्छा। आप आप फीमेल हो, स्टीरियोटाइप्स है ना यूपीएससी के हमारे अंदर। पहला अटेम्प्ट वाले को ज्यादा देंगे, फीमेल को ज्यादा देंगे, अच्छी इंस्टीट्यूट होगी तो ज्यादा देंगे। ये जो स्टीरियोटाइप थे, बात में बोल दिया उनको 180 प्लस आएंगे। एक्चुअली आए उनको 180 से उनको चाहिए, और उनका आईएएस में सिलेक्शन हो गया। फिर मेरा नंबर आया, टर्न आया इंटरव्यू के लिए, तो मैं अंदर गया। वो सीएपीएफ का नहीं, सीआईएस है, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, उनका एक गार्ड होता है वहां पे जो हमको लेके कंपनी करता है यूपीएससी के इंटरव्यू रूम तक। वो शायद उसी समय भी बारिश चल रही थी, छाता लेके वो लेके जा रहा था। एकदम बंदूक बिंदुक थी बड़ी उनके पास, तो एकदम रॉयल फीलिंग आ रही थी, अरे यहाँ पे तो अच्छी ट्रीटमेंट मिल रही है, गार्ड है हमारे पास अभी, इंटरव्यू के लिए कंपनी कर रहा है। तो फिर अंदर जाके बैठ गया मैं रूम के बाहर। जब मेरे पहले वाले बाहर आ गए तो मैं अंदर गया। अंदर जाते ही जो मैंने प्रिपेयर किया था, ऐसे ग्रीट करूंगा, ऐसे अप्रोच करूंगा, सब भूल गया मैं। जो ऑटोमेशन था, जो नेचुरली अंदर से है, वही हो पाया। हाँ। सर व्यास सर आते ही बोलते बैठो बैठो, यू कैन सिट। मैं डिसाइड करके गया था कि जाके बोलना है कि गुड आफ्टरनून सर, और फिर सर से परमिशन पूछने, कैन आई सिट सर। लेकिन डोर खोलते सर ने बोल दिया प्लीज सिट डाउन। आगे का भूल गया मैं। 50 फेल हो गई। हम्म, जो भी प्रिपरेशन थी, जो भी मेकअप किया था, वो सब धुल गया वहां पे। तो सर बोलते ही मैं बैठ गया वहां पे। अगर सर को कैसे डिसोबे करना है, सर बोले बैठना है तो बैठना है वहां पे। बैठ के फिर गुड आफ्टरनून बोल दिया, सर ने पकड़ लिया, बहुत डर गए बच्चे। हाँ। और बैठने के समय जब मैं बैठा तो सरफेस था स्मूथ, चेयर थी, फिक्स नहीं थी चेयर, तो बैठते समय चेयर भी पीछे हो गई, उसका आवाज निकला बड़ा। जब पीछे सरकती है ना चेयर हम बैठने में, तो बहुत बड़ा आवाज हो गया। रूम था एकदम काम, कोई आवाज नहीं था उसमें। तो पहले जाके मैंने आवाज कर दिया वहां पे बड़ा वाला, उस बारे भी बोलना भूल गया, क्योंकि वो इन्वायरमेंट ऐसा था, क्या बोलूं क्या बोलना नहीं, ये कुछ पता नहीं चल रहा था। फिर इंटरव्यू चालू हो गया। फिर शुरुआती कुछ 5-10 मिनट में कुछ बोलना है, क्या बोलना है, कुछ समझ आ नहीं रहा था। जो भी सर पूछ रहे थे एकदम स्पॉन्टेनियसली उसका जवाब देता जा रहा था। ग्रेजुअली फिर वो स्ट्रेस थोड़ा कम हो गया। फिर इंटरव्यू थोड़ा अच्छा हुआ, 160 नंबर दिए सर ने। दैट वाज वेरी गुड नंबर टू दैट परफॉर्मेंस। हम्म। फिर लगा था इस बार तो रैंक आनी ही आनी है। मेंस में इम्प्रूवमेंट लग रहा था, इंटरव्यू ठीक लग रहा था। दिल्ली में ही था मैं जब शाम को 6 बजे रिजल्ट आया, तो रिजल्ट में नाम नहीं था। दूसरे दिन का फ्लाइट पकड़ के फिर घर आने के बाद फिर प्रीलिम्स की प्रिपरेशन। प्रीलिम्स के पहले मार्कशीट आ गई। मैंने बोला था मैंने 83 नंबर कवर कर लिए थे, जीएस प्लस ऑप्शनल। हम्म। लेकिन फिर भी रैंक क्यों नहीं, इंटरव्यू में भी अच्छे नंबर थे। रैंक इसलिए नहीं आई कि एसए में पहले अटेम्प्ट में थे 134, एसए के 134 से घट गए 93 तक। हाँ। 41 मार्क्स वहां पे घट गए। जब मैंने 83 नंबर, एक दो दो एरियाज में इंप्रूव किए थे, 81 नंबर ओनली एक सब्जेक्ट में ऐसे में कम हो गए। हाँ। इसकी वजह से रैंक रह गया 12 मार्क्स। तो पहला अटेम्प्ट था उसमें इंटरव्यू कॉल रह गया 20 मार्क्स, एंड दूसरा अटेम्प्ट था उसमें रैंक रह गया 12 मार्क्स। लेकिन एक पॉजिटिव चीज थी, जो महाराष्ट्र का ही एक लड़का था जिसके और मेरे नंबर सेम थे। लेकिन आई वॉज इन जनरल कैटेगरी, ही वॉज इन रिजर्व कैटेगरी।
ही गॉट आईएएस महाराष्ट्र। तो वहां पे पता चल गया कि हम कर सकते हैं। मेरे हम्म। जितने मार्क है उतने ही मार्क वाला एक लड़का आईएएस बन गया विद स्टेट कार्डर। मेरा रैंक आया नहीं है लेकिन कभी ना कभी आएगा। वो मैंने जो बिलीफ था। इम्प्रूवमेंट किया था, बिलीफ नहीं, था। belief था। और जैसे ही ये बिलीफ बिल्ड हो गया ना कि खुद में सेल्फ बिलीफ, वैसे ही वो स्ट्रेस एंजाइटी की प्रॉब्लम खत्म हो गई ग्रेजुअली। अच्छा, वो पुणे वाली लड़की का क्या हुआ जो क्लासरूम में कहती थी पीसफुल नहीं, कोएग्जिस्टेंस? अभी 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 तक हुआ नहीं उनका। मैं हर साल देखता हूँ उनका हुआ या नहीं हुआ, लेकिन हुआ नहीं उनका। नाम भी पता है उनको, लेकिन अभी तक हुआ नहीं उनका। मेरा हो गया। सो ये, जैसे आप बता, बहुत सिंपल हो। आपने खुद कहा मुझे कम्युनिकेशन बैरियर था। ठीक है, पढ़ाई में भी आप कभी एवरेज रहे हो, कभी टॉपर रहे हो, गुड टाइम्स बैड टाइम्स, प्लस बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस आपको बैक नहीं कर रहे थे। फिर भी यूपीएससी में आप आईआरएस तक जा चुके हो, रिजल्ट डेफिनेटली आईआरएस बनोगे, मुझे पता है। तो ये बिलीफ, यूपीएससी कैसा एग्जाम है? सिंपल एग्जाम है? और आप जैसे लोगों का, जो बहुत सारे लोग हैं भारत में जो आप जैसे हैं, वो लोग क्यों अटेम्प्ट करें यूपीएससी को? यूपीएससी को आप जिस एंगल से देखोगे, जिस पर्सपेक्टिव से देखेंगे, यूपीएससी आपको वैसा नजर आएगा। अगर आप ऐसे देखोगे कि यूपीएससी बहुत टफ है, यूपीएससी आपको टफ लगेगा। अगर आप ऐसा सोचोगे कि यूपीएससी क्लियर कर पाओगे, तो आप यूपीएससी क्लियर कर पाओगे। सेल्फ बिलीव। यूपीएससी इज अ वर्सटाइल organization and we can say that UPSC is a alpha male of exam species। अ, ये अल्फा मेल है, तो इसको क्रैक करना एक क्वालिटीज होनी चाहिए। अगर वो क्वालिटीज होंगी तो आप कर सकते हो। और ऐसा है नहीं कि ये इनबिल्ट क्वालिटी होनी चाहिए आपकी, ये वैल्यूज आप में इनबिल्ट होनी चाहिए। हम्म। आप उसको डेवलप कर सकते हैं ग्रेजुअली। अगर आप आपके कॉलेज टाइम में कर पाओगे तो आपको अटेंडेंस कम लगेगी। हमने कॉलेज टाइम पे फ्रीडम गलत इस्तेमाल किया था फ्रीडम का। आप अच्छे से इस्तेमाल करो, फिर वो क्वालिटी जो है वो, क्वालिटीज क्या है उसमें, डिसिप्लिन है, आपका जो टारगेट है उसको अचीव करना है। थर्ड है पीसफुल माइंड चाहिए, जो एक एडमिनिस्ट्रेटर में होना चाहिए। अगर आप एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑर्गेनाइजेशन हैंडल करने वाले हो तो वही आपको बिल्ड करना है ग्रेजुअली। कम्युनिकेशन स्किल्स हो गया, फिर एम्पैथी हो गई। जितना आप ग्राउंड टू अर्थ रहोगे, जितने आप में ह्यूमिलिटी होगी, उतना आपको हेल्प करेगा। राइट। यूपीएससी इज इजी टू क्रैक if you have those qualities or you build those qualities. And UPSC, some people will never able to crack UPSC because they will not give importance to those aspects that the UPSC demands from them. And there is no actual competition. You said that there is a huge competition and like that. I used to feel that it is not for me. मेरा कभी होगा नहीं। मैं ऑर्डिनरी विलेज से आया हूँ, गांव से आया हूँ। गांव में से कोई यूपीएससी क्लियर नहीं किया है। गाँव हमारे तहसील में कोई आईएएस बना नहीं है अभी तक। तो फिर मेरा भी होगा नहीं। लेकिन एक जो चीज थी परसिवरेंस, जो भी मेरा भी प्लान था, जो भी मेरे रिसोर्सेस थे, मैंने उसके ऊपर बिलीफ रखा। मैं उसको कंटिन्यू पढ़ता रहा, उसको रिवाइज करता रहा। सर सर बोलते थे वैसा करता रहा। उसके बाद रैंक आ गया फाइनल। तो यूपीएससी इज समथिंग दैट डिपेंड्स ऑन यू। रैंक आ गया। रैंक आने के बाद कितनी कॉम्प्लेसेंसी आई, मतलब कितना सुकून आया। और वो फिर, अब सबका रिएक्शन कैसे था? ऑफ कोर्स, जो आप मुझे बता रहे थे किसी की स्टोरी शुरू में, कि इसके साथ मत हाँ, घूमा हमने करो। हमने तो शुरुआत क्या शुरुआत रिएक्शन? की थी कि हमारे गांव के एक आदमी थे। उन्होंने मेरे एक फ्रेंड के घर जाके बोले थे कि बाबा इसके साथ मत घूमो, अ, आपकी फ्यूचर रून हो जाएगा, आपको बैड हैबिट्स लगेंगी वगैरह वगैरह। देन आफ्टर रिजल्ट रिजल्ट जब आया, जब मैं आईआरएस बना, हमारे गांव से तो पहला था मैं यूपीएससी क्रैक करने वाला। सेम पर्सन वाज वेरी हैप्पी। उन्होंने जुलूस निकाला गांव में। उन्होंने घोड़े का इंतजाम किया, बैंड बुलाया, एक हाँ। प्रॉपर रैली निकली गांव से। और वो एक बेस्ट फीलिंग थी। गांव में घोड़े पे बैठ के पूरे गांव में घुमा था मैं, उन्होंने ऑर्गेनाइज किया था। फिर हर गांव की एक एक लेडीज आके वो वेलकम करती थी पूजा थाली लेके। दैट वाज समथिंग आई वॉजेंट एक्सपेक्टेड दैट। मुझे मालूम नहीं था ये सब होने वाला है। उन्होंने सिर्फ बुलाया था आप आओ यहाँ पे, हम सेलिब्रेशन करेंगे। लेकिन बहुत अच्छे से उन्होंने प्लान किया। ये सर, ये सिर्फ यूपीएससी की वजह से। जो आदमी की मेरे तरफ निगेटिव इमेज थी, वो बहुत खुश था, अभी भी खुश है। इस उनको एक प्राउड फील होता है मेरे को लेकर। दिस व्हाट यूपीएससी डू टू यू। हाइंडसाइट में जो अपनी जर्नी देखोगे, चार चौथा अटेम्प्ट है आपका ये,
और जहाँ से आप आ रहे हो, अभी जो लोग कर रहे हैं जिनका प्रेजेंस 8 दिन में है, और जो आपके वाली हम्बल बैकग्राउंड से, मान लो पुणे नहीं तो दिल्ली आ गए हैं, थोड़ा और कर्ज लेके आए हुए हैं, कितने महाराष्ट्र से स्टूडेंट्स मैंने देखा है। एक ट्रक ड्राइवर के बेटे हैं, उन्होंने अपनी जमीन बेच दी, उनके फादर ने, महाराष्ट्र से ही है, वो यहाँ आए हुए हैं गाँव गाँव से। तो ऐसे लोगों को आप क्या मैसेज दोगे सोहम की, क्या करना चाहिए अभी, और हाइंडसाइट में आप क्या करते अगर अभी आप इनकी जगह होते तो? अभी इफ आई कंपेयर विथ माय फर्स्ट अटेम्प्ट को मैं अगर लास्ट अटेम्प्ट फोर्थ अटेम्प्ट से कंपेयर करूँ, ऐसी बहुत चीजें हैं जो मैं खुद को एडवाइस करूंगा इफ आई एम द फर्स्ट अटेम्प्ट अटेम्प्ट देने वाला हूँ। तो एक है कि यूपीएससी एग्जामिनेशन आपको पास करना है, ये चीज भूल जाओ। आपका फोकस कहाँ पे हो? आपका फोकस हो कि आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से नोट्स बनाना है, अच्छे से रिवाइज करना है, अच्छे से टाइम टेबल बनाना है दिन का। अगर दिन में आप 10 घंटा पढ़ते हो तो 1 घंटा रोज रिवीजन करनी है डेली, विदाउट एनी एक्सेप्शन। रिवीजन इज इम्पोर्टेंट। इफ यू स्किप द रिवीजन इट बिकम्स हार्ड। यूपीएससी का सिलेबस कभी खत्म नहीं होगा। आप ऐसी सिचुएशन कभी आएगी नहीं जब आप बोल सको कि मेरा यूपीएससी का सारा सिलेबस खत्म कर लिया, रिवीजन भी खत्म कर ली और अब मैं एग्जाम एग्जाम दूंगा। ऐसा होता नहीं है। यूपीएससी का सिलेबस रिवीजन कभी खत्म होते नहीं है, फिर भी आपकी रैंक आ सकती है। तो ये जो प्रोसेस है, रीडिंग करना है, राइटिंग करनी है और रिवीजन करना है, ये तीनों चीजों को प्रॉपर टाइम देके सिर्फ इस पे फोकस करना है कि आप अपना अपना टाइम फॉलो कर रहे हो। मतलब आपने अगर 8 से 10 बजे तक करंट अफेयर्स पढ़ना है तो 8 से 10 करंट पढ़ो। 10 से 2 बजे तक अगर जीएस पढ़ना है तो 10 के बाद करंट नहीं पढ़ना है। जो हम्म। आपने जो टाइम प्लान किया है तो आपको टाइम को अदर करना है। अगर करंट पेंडिंग है तो 1 घंटा बफर रखो एंड में दिन के। रिवीजन के बाद 1 घंटा बफर रखो। उस बफर में जो भी पेंडिंग चीजें है उसमें कंप्लीट करो, लेकिन आप ये जो डिसाइड किया है उसको फॉलो करना। और हम्म। बाकी एग्जाम का रिजल्ट क्या होगा, लिख पाएंगे या नहीं, उसके ऊपर फोकस नहीं करना है। अगले 5 मिनट के बारे में सोचना राइट। जैसे आपने स्टार्टिंग में कहा था कि गवर्नमेंट जॉब करेंगे तो रिश्ते वगैरह भी आएंगे, लड़की वगैरह भी मिलेगी, तो रिश्ते आ रहे हैं, अब तो आईआरएस हो गए हो आप, तो रिश्ते वगैरह कितने आए हैं सोहम आपके पास? है। अरे इतना नंबर तो नहीं, लेकिन आए बहुत सारे हैं। बहुत नंबर सारे। गिना नहीं है। डिफिकल्टी पड़ गई है। किसी को ना बोलना बहुत डिफिकल्ट होता है। to say no to someone is very difficult. इट्स अ गुड हेडेक टू हैव, नहीं? अच्छा सर दर्द है ये। Yes, yes. ठीक है, सो हम आपके लास्ट 15-20 डेज बचे हैं इंटरव्यू को लेके, आई एम वेरी श्योर यू विल बिकम एन आईएएस ऑफिसर दिस ईयर। जो आपकी ह्यूमिलिटी है, आप जितने क्लैरिटी के साथ बातें बताते हो, और आपने इस एग्जाम के कोड को क्रैक कर लिया है, जो कि नेचुरली कर लेते हैं लोग रैंक आने के बाद और बहुत टाइम इन्वेस्ट करने के बाद। सो इट वाज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू सोहम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस एट रॉ एंड रियल। बड़ा मजा आया आपकी स्टोरी सुन के। और प्लस ये है कि आप गांव से आ रहे हैं, आप बिल्कुल इंडिया के लोएस्ट डिनोमिनेटर से आ रहे हैं, और आप एक हाई और हायरार्की के इतने ऊपर आ गए हैं कि बहुत बड़ा इंस्पिरेशन है। जो भी गांव में, या यूपी बिहार के गांवों में भी, या साउथ इंडिया के गांव से भी कोई आएगा तो आपसे इंस्पायर होगा। थैंक यू सो मच सोहम फॉर ज्वाइनिंग अस। Thank you, sir. Thank you.